Inia, say hi. Hi. Hi, puppy. Inia வீட்டுக்கு யார் வந்திருக்காங்க? 3 puppies. 3 puppies சொல்லு. Go there. Go there. இதை இப்படி எடுத்து க்ளீன் பண்ணும் பப்பியை. பப்பி மூஞ்சி ஃபுல்லா பிஸ்கெட் ஆயிடுச்சுல்ல. ஒன்னு பப்பி என்ன? இன்னொரு puppy. 1. எவ்வளவு பப்பீஸ் இருக்கு இப்போ நம்ம கிட்ட? 1. 3 இருக்குல்ல? 1 2 3. இது பேர் என்ன? அந்த பக்கம் போ. அப்படி வா. இங்க உட்கார். பப்பீஸ் கூட விளையாடணும். ஹாய் சொல்லு பப்பீஸ்க்கு. இது பாரு. ஹாய். அது மூஞ்சி தொட. பப்பி மூஞ்சி தொட. மூஞ்சி தொட. மெதுவா எடுத்துக்கோ. மெதுவா மெதுவா மெதுவா. மெதுவா. மூஞ்சி இப்படி இப்படி தொட. மூஞ்சி. வெரி குட். இந்த நீயே கூப்பிடாத. வா கூப்பிடு. சாப்பாடு. சாப்பிடலனா யார் வருவாங்க இனியா? பிரியா பிரியா. மூஞ்சி. இங்க பாரு. இங்க எல்லாம் ஒழுகுதீங்க. இங்க ஒழுக கூடாதுல்ல. இங்க இது Oh my god, so cute. मुझे Puppy. इसके लिए याद खड़ी हूँ. இது அது வேணா. இது தர. She is very fond of dogs. இது அந்த பக்கம் வா. उसने उठा के वहाँ से वहाँ रखा उसको. மூஞ்சி தர. उसे साफ कर रही है. இது தூங்கி பென்ஷன் டிஸ்டர்ப் பண்ணாத. தூங்கி பென்ஷன். இது என்ன சாப்பிடுது? इंडिया के तो फ्रेंड्स आ गए. इंडिया ये. இனியா பிரியா ஆண்டிக்கு ஒரு பப்பி கொடுக்கல? ஒரு பப்பி கொடுப்பே. பிரியா ஆண்டிக்கு 1 puppy. இது மூஞ்சி கரு. नहीं चाहिए रिया. मुझे बहुत डर लगता है. बहुत ज्यादा. हाँ बहुत ही ज्यादा. वाओ इंडिया ये. और पीस छोटे छोटे से. ये नीचे नीचे दिए ना उसने. वो फैंसी स्टोर के पास. Yeah, I got scared. क्या हुआ? सुला दिया उसने. पता है सबको बड़े नहला दिया और सुला दिया है. किसने? इंडिया ने. இது மூஞ்சி கரு. सब पप्पीज पे ना ऐसे नहला के उसको सुला रही है. उसको तो मजा आ गया होगा इंडिया का. तो वाओ इंडिया. I was going to call you Real Asil. puppies. Now she realized the difference, maybe. No, she knows the difference. हाँ. She knows. Childhood, yeah. She was 9 months when you used to take her. You see those dogs and they used to lick her feet. No. What I mean to say is that. No. तारा पहना. इसको पता है. Long back. वो नीचे हिंदी भी जाती थी पहले. हाँ. पहले पता है वो डॉग्स को हिंदी आती थी और बिस्किट्स देती पर थी. साफ नीचे तुम थी क्या ना है? वहाँ पे सब्जी वाले पे नहीं, वहाँ वो पे. जैसे पर इधर हमारे तो बड़ा dog है, उसको वो वेरे इधर rent तो पे रखी. नहीं हाँ. No, she knows it's artificial. Even we've got कितने that. प्यार से कर रही है वो उसको एकदम. भी पन्नू प्लीज. See, we've got this one. हाँ वो वाला है. सोफे पे जो है ना. Still, she knows that. पपीज को सैनिटाइज कर दिए. इनिया बिशु अंकल को और पपी कुड़कला. One doggy. No. मैं ले जाऊँ इनो. अच्छा इंडिया इंडिया के? ओके. My God. इंडिया Nia, इंडिया विशु को. Nia, one puppy for me. नहीं. Mine, she say. Mine. ओ माय गॉड. बाप रे. इंडिया के. विशु अरे वो अंकल को उसकी नहीं लगे. मम्मी ने नहीं देखे वो पपीज. वो मेरा पहचान है वो मम्मी. अच्छा तभी ठीक In है. front of her, you were able to She see. will not say anything. अच्छा, you That's keep on really feeding nice. them. वो मम्मी का बच्चे एक जनरेशन को फीड किया हमने और ये सेकंड जनरेशन है.
I mean, these dogs are how understanding are. Yeah, they are You know, ये human. समझते हैं वो, उनको ना और not सुगंध so- आता है एक्चुअली नहीं, इसमें हाँ। उनका स्मेलिंग इज वेरी नाइस। दिस अभी डॉग इज क्या था? 20 days old. हाँ, इसका मम्मी है ना, कितने प्यार से इनका सोया है मम्मी, इनका मम्मी को हमने जब आग बंद था इंजेक्शन लेके फीड किया था, वो जो वेजिटेबल शॉप था ना, हाँ हाँ पुष्टि क्योंकि वाला उसका मम्मी को दूसरा मम्मी ने ले लिया, ग्रैंडमदर ने ले लिया. ग्रैंड मदर ने छीन लिया। Puppies को. अच्छा हाँ, वो भी white ग्रैंड color मदर के को face है। दूध नहीं आता, until unless a dog delivers Okay. she cannot give milk, बात नहीं but कर वो रहे क्या है ना, वो मेरे बच्चे बोल के वो ले लिया, प्रियांटी बच्चे को दूध नहीं मिल रहा क्यों? है, and every almost वो like लोग सो रहे हैं ना. ये क्या हुआ? almost like after 5-6 days they will die like that. तो हमने इंजेक्शन लेके मैं और इनिया गए थे, ओह, इनको मम्मी को हमने फीड किया था इंजेक्शन लेके, ओह। अभी वो बड़ा होके पपी भी दे Within 7-8 months they deliver ना. అది ఏంటి ఎన్న పన్నే पप्पी से ना वो लोग की डॉगीज